ओम केशवाय नमः। ओम नारायणाय नमः। ओम माधवाय नमः। हस्तप्रक्षालनं गोविंदाय नमः। विष्णवे नमः। अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थांगतोऽपि वा यस्मरेत् पुण्डरीकाक्षं सबाह्याभ्यन्तरशुचिः। पुण्डरीकाक्ष पुनातु पुण्डरीकाक्ष पुनातु पुण्डरीकाक्ष पुनातु। नमः पार्वतीपतये। हर हर महादेव हर। विश्वेशं माधवं धुण्डिं दण्डपाणिं च भैरवां वन्दे काशीं गुहां गंगां भवानीं मणिकर्णिकां। श्री काशी खंड 29वां श्री काशी खंड का 29वां अध्याय, जिसमें गंगा सहस्र नाम स्तोत्र वर्णन है। श्री काशी खंड का अतुलनीय अध्याय, जिसमें भगवती गंगा के 1000 नाम का वर्णन है। और दूरस्थ कहीं विदेश में रहने वाले, जहां गंगा नहीं है, ऐसे स्थान पर रहने वाले भक्तों के लिए यह अध्याय गंगा जल में स्नान के समान है। इसलिए भगवान विश्वनाथ का ध्यान करते हुए उनके मुख से सर्वप्रथम श्री विष्णु भगवान को कही गई यह गंगा सहस्र नाम स्तुति है। 29वें अध्याय में गंगा नाम हजारों, जन जिन के जप से लहें नान सुफल श्रुति सारो, नान सुफल श्रुति सारो। तो अगस्त मुनि और स्कंद भगवान, इन दोनों की वार्ता हो रही है, सत्संग हो रहा है। काशी का बखान हो रहा है, काशी का गुणगान हो रहा है, और काशी से अमृत रसधार बह रही है। तो श्री अगस्त जी ने स्कंद भगवान से कहा कि बिना गंगा स्नान के मनुष्य का जन्म निरर्थक है। तब क्या कोई दूसरा उपाय भी है जिसके द्वारा स्नान का फल मिल सके? श्री अगस्त जी ने स्कंद भगवान से ऐसा पूछा। लोकहित में, लोगों के हित में ऐसा पूछा। अशक्त, पंगु, आलस्य ग्रस्त और दूर देशस्थ, कहीं विदेश में रहने वाले ऐसे लोगों को गंगा स्नान का फल किस प्रकार से प्राप्त हो सकता है? हे षण्मुख, जिसमें गंगा स्नान का फल होवे ऐसा दान, व्रत, मंत्र, स्तोत्र, जप, अन्य तीर्थाभिषेक अथवा देवता की उपासना इत्यादि यदि कोई भी अन्य कर्म होए तो मुझ प्रणत से कीर्तन कीजिए। हे महाबुद्धे स्कंद, आप गंगा के गर्भ से उत्पन्न हैं, अतः स्वर्ग तरंगिणी की महिमा आपसे अधिक दूसरा कोई नहीं जान सकता। स्कंद भगवान ने उत्तर कहा कि हे मुने, इस संसार में पुण्य जल संपन्न अनेक सरोवर और नदियां हैं। स्थान स्थान पर जितात्मा लोगों से अधिष्ठित कितने ही तीर्थ भी, जो प्रत्यक्ष फलजनक एवं बड़े ही महिमा वाले होने पर भी गंगा के कोटि अंश समान नहीं है। हे कलशोद्भव, मैं अधिक क्या कहूं? इसी अनुमान के द्वारा समझ लो कि स्वयं देवदेव शंभु ने गंगा को अपने मस्तक पर धारण किया है। अनेनैवानुमानेन बुद्धस्व कलशोद्भव दघ्रे गंगोत्तमांगेन देवदेवेन शंभुना। स्नानकालेन्य तीर्थेषु जप्यते जाह्नवी जनैः बिना विष्णुपदें कान्यत् समर्थमघमोचने। देखो, लोग दूसरे तीर्थों में भी स्नान करने के समय गंगा ही को जपते हैं,
भला इस विष्णुपदी गंगा से भिन्न और कौन पाप मोचन करने में समर्थ हो सकता है। ब्रह्मण गंगा के स्नान का फल केवल गंगा ही में पाया जा सकता है। जैसे द्राक्षा, दाख, अंगूर के फल का स्वाद अंगूर ही में मिल सकता है, दूसरे वस्तु में तो नहीं प्राप्त होता। परंतु है मुने, केवल एक ही उपाय है जिसके द्वारा अविकल ज्यों का त्यों गंगा स्नान का फल प्राप्त हो सकता है, किंतु वह अत्यंत ही गोपनीय है। जो शिव भक्त, शांत, विष्णु भक्ति तत्पर, श्रद्धालु, आस्तिक एवं गर्भवास से मुमुक्षु हो, मैं उसी से इस महापातक नाशन परम रहस्य विषय को कहना चाहिए। कभी अन्य किसी से कहीं भी इसे प्रकाश नहीं करना उचित है। यह महाकल्याणकर, पुण्यमय, परम मनोरथ पूरक, गंगा का प्रीतिवर्धक एवं शिव का अति संतोष कारक है। स्तवराजों में शोभन गंगा का सहस्र नाम है। जपनियों में परम जप्य और वेद के उपनिषदों के समान इस सहस्र नाम को प्रयत्न पूर्वक मौन धारण कर पवित्र स्थानों पर अत्यंत स्पष्ट अक्षरों से वाचक के बिना अर्थात स्वयं पवित्र भाव से जप करना योग्य है। स्कंद भगवान ने कहा कि ओम नमो गंगा देव्यै, गंगा देवी को नमस्कार है। ओंकार रूपिणी, अजरा, अतुला, अनंता, अमृतस्रवा, अत्युधारा, अभया, अशोका, अलकनंदा, अमृता, अमला, अनाथवत्सला, अमोघा, अपाम योनि, अमृतप्रदा, अव्यक्त लक्षणा, अक्षोभ्या, अनवच्छिन्ना, अपरा, अजिता, अनाथनाथा, अभीष्टार्थ सिद्धिदा, अनंगवर्धिनी, अणिमादिगुणा, आधारा अर्थात अधारा, अग्रगण्या, अलीकहारिणी, अचिंत्य शक्ति, अनघा, अद्भुत रूपा, अघहारिणी, अद्रराजसुता, अष्टांग योग सिद्धि प्रदा, अच्युता, अक्षुशक्ति, असुदा, अनंत तीर्था, अमृतोदका, अनंत महिमा, अपारा, अनंत सौख्य प्रदा, अन्नदा, अशेष देवता मूर्ति, अघोरा, अमृत रूपिणी, अविद्या जाल शमनी, अप्रतर्क गति प्रदा, अशेष विघ्न संहत्री, अशेष गुण गुंफिता, अज्ञानतिमिर ज्योति, अनुग्रह परायणा, अभिरामा, अनवद्यांगी, अनंत सारा, अकलंकिनी, आरोग्यदा, आनंदवल्ली, आपन्नार्ति विनाशिनी, आश्चर्य मूर्ति, आयुष्या, आढ्या, आद्या, आर्य सेविता, आप्यायिनी, आप्तविद्या, आख्या, आनंदा, आश्वासदायिनी, आलस्यघ्नी, आपदामहंत्री, आनंदामृत वर्षिणी, इरावती, इष्टदात्री, इष्टा, इष्टापूर्त फलप्रदा, इतिहास श्रुति विद्यार्था, इहामत्र फलप्रदा, इज्या, शील समिज्येष्ठा, इंद्रादि परिवंदिता, इलालंकारमाला, इद्धा, इंदिरा, रम्य मंदिरा, इत, इंदिरादि संसेव्या, ईश्वरी, ईश्वर वल्लभा, ईति भीति हरा, ईड्या,
ईडनीय चरित्र भट, उत्कृष्ट शक्ति, उत्कृष्टा उड्डप मंडलचारिणी, उदितांबर मार्गा, उसरा, उरगलोक विहारिणी, उक्षा, उर्वरा, उत्पला, उत्कुंभा, उपेन्द्र चरण द्रवा, अदन्मत पूर्ति हेतु, उदारा, उत्साह प्रवर्धिनी, उद्वेगघ्नी, उष्ण शमनी, उष्ण रश्मि, सुता प्रिया, उत्पत्ति स्थिति संहारकारिणी, उपरिचारिणी, ऊर्जं वहन्ती, ऊर्जधरा, ऊर्जावती, ऊर्मिमालिनी, ऊर्ध्वरेतः प्रिया, ऊर्ध्वार्ध्वा, उर्मिला, ऊर्ध्वगतिप्रदा, ऋषिवृंदस्तुता, रिद्धि, ऋणत्रय विनाशिनी, ऋतंभरा, रिद्धिदात्री, ऋक्स्वरूपा, ऋजुप्रिया, ऋक्षमार्गमहा, ऋक्षार्ची, ऋजुमार्ग प्रदर्शिनी, एधिताखिल धर्मार्था, एका एकामृतदायिनी, ईधनीय स्वभावा, एज्या एजिता शेषपातका, ऐश्वर्यदा ऐश्वर्य रूपा, ऐतिह्य ऐन्द्विद्युति, ओजस्विनी, ओषधि क्षेत्र, ओजोदा, ओदनदायिनी, ओष्ठामृता, औन्नत्यदात्री, औषधम भवरोगिणाम, औदार्यचंचुरा, औपेन्द्री, औग्री, औमेयरूपिणी, अंबराध्ववहा, अंबष्ठा, अंबरमाला, अंबुजेक्षणा, अंबिका, अंबुमहायोनि, अंधोदा, अंधकहारिणी, अंशुमाला, अंशुमति, अंगीकृत षडानना, अंधता मिश्रहंत्री, अंधु, अंजना, अंजनावती, कल्याणकारिणी, काम्या, कमलोत्पलगंधिनी, कुमुदवती, कमलिनी, कांति, कल्पितदायिनी, कांचनाक्षी, कामधेनु, कीर्तिकृत, क्लेशनाशिनी, ऋतुश्रेष्ठा, ऋतुफला, कर्मबंध विभेदिनी, कमलाक्षी, क्लमहरा, कृशानु, तपनद्युति, करुणार्द्रा, कल्याणी, कलिकल्मषनाशिनी, कामरूपा, क्रियाशक्ति, कमलोत्पलमालिनी, कूटस्था, कांता, कूर्मयाना, कमलावती, कमला, कल्पलतिका, काली, कलुषवैरिणी, कमनीय जला, कम्रा, कपर्दि सुकर पदगा, कालकूट प्रशमनी, कदम्ब कुसुम प्रिया, कालिंदी, केली ललिता, कलकल्लोल मालिका, क्रांतलोकत्रया, कंडू, कंडू तनय वत्सला, खड्गिनी, खड्गधाराभा, खंडेन्दुधारिणी, खेखेलदामिनी, खस्था, खंडेन्दुतिलक प्रिया, खेचरी, खेचरी वंद्या, ख्याति, ख्याति प्रदायिनी, खंडित प्रणता गौघा, खलबुद्धि विनाशिनी, खातैन कंद संदोहा, खड्ग खटवांग खेटिनी, खरसंताप शमनी, खनिः पीयूष पाथसाम, गंगा, गंधवती, गौरी, गंधर्वनगर प्रिया, गंभीरांगी, गुणमयी, गतातंका, गतिप्रिया, गणनाथांबिका, गीता, गद्य पद्य परिष्टुता, गांधारी, गर्भशमनी, गतिभ्रष्ट गतिप्रदा,
गोमती गुह्य विद्या गौ गोप्त्री गगनगामिनी गोत्र प्रवर्धिनी गुण्या गुणातीता गुणाग्रणी गुहांबिका गिरिसुता गोविंदांघ्रि समुद्भवा गुणनीय चरित्रा गायत्री गिरिशप्रिया गूढ़रूपा गुणवती गुरवी गौरववर्धिनी ग्रहपीडाहरा गुंद्रा गरग्नि गानवत्सला घर्महंत्री घृतवती घृततुष्टिप्रदायिनी घंटारवप्रिया घौरा घौग विध्वंसकारिणी घ्राणतुष्टिकरी घोषा घनानंदा घनप्रिया घातुका घूर्णित जला घृष्टपातक संतति घटकोटि प्रपीतापा घटिता शेषमंगला घृणावती घृणनिधि घस्मरा घूकनादिनी घुसृणा पिंजरतनु घरघरा घरघरस्वना चंद्रिका चंद्रकांतांबु चंचदापा चलद्युति चिन्मयी चितिरूपा चंद्रायुत शतानना चांपेयलोचना चारु चारवंगी चारुगामिनी चार्या चरित्र निलया चित्रकृत चित्ररूपिणी चंपू चंदन शुचियंबु चर्चनीया चिरस्थिरा चारु चंपकमालाढ्या चमिता शेष दुष्कृता चिदाकाशवहा चिंत्या चंचच्चा मरवीजिता चोरिता शेषवृजिना चरिता शेषमंडला छेदिता खिल पापौघा छद्मग्नि छलहारिणी छन्न त्रिविष्टप्तला छोटिता शेषबंधना छुरिता मृतधारौघा छिन्नैना छंदगामिनी छत्री छत्रीकृतमरालौघा छटीकृत निजामृता जाह्नवी जिया जगन्माता जय्या जंघालवीचिका जया जनार्दन प्रीता जुषणीया जगद्धिता जीवन जीवन प्राणा जगत ज्येष्ठा जगन्मयी जीव जीवातुलतिका जन्म जन्म निवर्हिणी जड विध्वंसन करी जगत योनि जलाविला जगदानंद जननी जलजा जलजेक्षणा जनलोचन पीयूषा जटा तट विहारिणी जयंती जंजपूकघनी जनित ज्ञान विग्रहा झल्लरी वाद्य कुशला झलझाल जलावृता झिंटीश वंद्या झंकारकारिणी झरझरावती टीकिताखिल पाताला टंकिकैनोद्रिपाटने टंकार नृत्य कल्लोला टीकनीय महातटा डंबर प्रवाहा दीनराज हंस कुला कुला डमडमरुहस्ता डामरोक्त महांडका ढौकिता शेष निर्वाणा ढक्का नाद चलज्जला धुंड विघ्नेश जननी धड़ धणित पातका तर्पणी तीर्थ तीर्था त्रिपथा त्रिदशेश्वरी त्रिलोकगोत्री तोयेशी त्रैलोक्य परिवंदिता तापत्रिय संहर्त्री तेजो बल विवर्धिनी त्रिलक्षा तारिणी तारा
तारापतिकरार्चिता त्रैलोक्य पावनी पुण्या तुष्टिदा तुष्टिरूपिणी तृष्णाच्छेत्री तीर्थमाता त्रिविक्रमपदोद्भवा तपोमयी तपोरूपा तपस्तोम फलप्रदा त्रैलोक्यव्यापिनी तृप्ति तृप्तिकृत तत्वरूपिणी त्रैलोक्य सुंदरी तुर्या तुर्यातीत फलप्रदा त्रैलोक्य लक्ष्मी त्रिपदी तथ्या तिमिर चंद्रिका तेजोगर्भा तपस्सारा त्रिपुरारि शिरोगृहा त्रयी स्वरूपिणी तन्वी तपनांगज भीतिनुत तरी तरणिजा मित्र तर्पिता शेष पूर्वया तुला विरहिता तीव्र पाप तूल तनून पात दारिद्र्य दमनी दक्षा दुष्प्रेक्षा दिव्यमंडना दीक्षावती दुरावाप्या द्राक्षा मधुरवारिभृत दर्शितानेक कुतुका दुष्ट दुर्जय दुःखहृत दैन्यहृत दुरितघनी दानवारी पदाब्जजा दंड शूक विषघनी दारिता घौग संतति द्रुता देवद्रुमच्छन्ना दुर्वाराघ विघातिनी दमग्राह्या देवमाता देवलोक प्रदर्शनी देवदेव प्रिया देवी दिक्पाल पददायिनी दीर्घायुः कारिणी दीर्घा दोग्ध्री दूषणवर्जिता दुग्धाम्बुवाहिनी दोह्या दिव्या दिव्यगतिप्रदा द्युनदी दीन शरण देहि देह निवारिणी द्राघीयसी दागहंत्री दितपातक संतति दूरदेशांतरचरी दुर्गमा देववल्लभा दुर्वृत्तघ्नी दुर्विगाह्या दयाधारा दयावती दुरासदा द्रुहणस्तुता दैत्यदानव संशुद्धिकर्त्री दुर्बुद्धिहारिणी दानसारा दयासारा द्यावा भूमि विगाहिनी दृष्टा दृष्ट फल प्राप्ति देवता वृंदवंदिता दीर्घव्रता दीर्घदृष्टि दीप्ततोया दुरालभा दंडयित्री दंडनीति दुष्ट दंडधरार्चिता दुरोदरघ्नि दावार्ची द्रवद्रव्यैकशेवधि दीन संताप शमनी दात्री दवथुवैरिणी दरी विदारण परा दांता दांत जनप्रिया दारिताद्रितटा दुर्गा दुर्गाण्य प्रचारिणी धर्मद्रवा धर्मधुरा धेनु धीरा धृति ध्रुवा धेनुदान फलस्पर्शा धर्म कामार्थ मोक्षदा धर्मोर्भिवाहिनी धुर्या धात्री धात्री विभूषणा धर्मिणी धर्मशीला धन्वी कोटिकृतावना ध्यात्रिपापहरा ध्येया धावनी धूतकलमशा धर्मधारा धर्मसारा धनदा धनवर्धिनी धर्मा धर्मगुणक्षेत्री धत्तूरकुसुमप्रिया धर्मेशी धर्मशास्त्रज्ञा धनधान्य समृद्धिकृत धर्मलभ्या धर्मजला धर्मप्रसवधर्मिणी ध्यानगम्यस्वरूपा धरणी धातृपूजिता धूर धूर्जटिजटा संस्था धन्या धी धारणावती नंदा निर्वाण जननी नंदिनी नुण्णपातका निषिद्ध विघ्न निचया निजानंद प्रकाशिनी
नभों गणचरी नोति नम्या नारायणी नुता निर्मला निर्मलाख्याना नाशिनी तापसंपदा नियता नित्यसुखदा नानाश्चर्य महानिधि नदी नद सरो माता नायिका नाकदीर्घिका नष्टोद्धरण धीरा नंदना नंददायिनी निर्णक्ता शेष भुवना निःसंगा निरुपद्रवा निरालंबा निष्प्रपंचा निर्णाश्रित महामला निर्मल ज्ञान जननी निःशेष प्राणितापहृत नित्योत्सवा नित्यतृप्ता नमस्कार्या निरंजना निष्ठावती निरातंका निर्लेपा निश्चलात्मिका निर्वद्या निरीहा नीललोहित मूर्धगा नंदिभृंगिगुणस्तुतिया नागा नंदा नागात्मजा निष्प्रत्यूहा नाकनदी निर्याणव दीर्घनौः पुण्यप्रदा पुण्यगर्भा पुण्या पुण्यतरंगिणी पृथु पृथुफलापूर्णा प्रणतार्ति प्रभंजनी प्राणदा प्राणिजननी प्राणेशी प्राणरूपिणी पद्मालया पराशक्ति पुर्जत परम प्रिया परा परफल प्राप्ति पावनी पयस्विनी परानंदा प्रकृष्टार्था प्रतिष्ठा पालनी परा पुराण पठिता प्रीता प्रणवाक्षर रूपिणी पार्वती प्रेम संपन्ना पशुपाश विमोचनी परमात्म स्वरूपा परब्रह्म प्रकाशिनी परमानंद निष्पन्दा प्रायश्चित्त स्वरूपिणी पानीय रूप निर्वाणा परित्राण परायणा पापेन्धन दवज्ज्वाला पापारी पाप नामनुत परमैश्वर्य जननी प्रज्ञा प्राज्ञा परापारा प्रत्यक्ष लक्ष्मी पद्माक्षी परव्योमामृतस्रवा प्रसन्न रूपा प्रणधि पूता प्रत्यक्ष देवता पिनाकी परम प्रीता परमेष्ठिक मंडलु पद्मनाभ पदार्घ्येण प्रसूता पद्ममालिनी परर्धिदा पौष्टिकरी पथिया पूर्ति प्रभावती पुनाना प्रीत गर्भग्नि पाप पर्वत नाशिनी फलिनी फलहस्ता फुल्लांबुज विलोचना फालितैनो महाक्षेत्रा फणिलोक विभूषणा फेनच्छल प्रणन्नयिना फुल्लकैरवगंधिनी फेनिलाच्छाम्बुधाराभा फुलुच्चाटित पातका फाणितस्वादुसलिला फाटपंथ जलाबिला विश्वमाता विश्वेशी विश्वा विश्वेश्वर प्रिया ब्रह्मण्या ब्रह्मकृत ब्राह्मी ब्रह्मिष्ठा विमलोदका विभावरी विरजा विक्रांतनेक विष्टपा विश्वमित्रा विष्णुपदी वैष्णवी वैष्णव प्रिया विरूपाक्ष प्रियकरी विभूति विश्वतोमुखी विपाशा वैबुधि वेद्या वेदाक्षर रसस्रवा विद्या वेगवती वंद्या ब्रह्मणी ब्रह्मनादिनी ब्रह्मवादिनी वरदा विप्रकृष्टा वरिष्ठा विशोधिनी विद्याधरी विशोका वयोवृंद निषेविता बहूदका बलवती व्योमस्था विबुध प्रिया वाणी वेदवती वित्ता ब्रह्म विद्या तरंगिणी ब्रह्मांड कोटि व्याप्तांब ब्रह्महत्यापहारिणी ब्रह्मेश विष्णु रूपा बुद्धि विभववर्धिनी
विलास सुखदा वैश्या व्यापिनी वृषारणी वृषांकमौलिनिलया विपन्नार्ति प्रभंगिनी विनीता विनता ब्रह्मतनया विनयान्विता विपंची वाद्यकुशला वेणुश्रुति विचक्षणा वचस्करी बलकरी बलोन्मूलित कलमशा विपाप्मा विगतांतका विकल्प परिवर्जिता वृष्टिकर्त्री वृष्टिजला विधि विच्छिन्न बंधना व्रतरूपा वित्तरूपा बहुविघ्न विनाशकृत वसुधारा वसुमती विचित्रांगी विभावसु विजया विश्ववीर वामदेवी वरप्रदा वृषाश्रुता विषघनी विज्ञानोर्म्यंशुमालिनी भव्या भोगवती भद्रा भवानी भूतभामिनी भूतधात्री भयहरा भक्त दारिद्र्यघातिनी भुक्तिमुक्तिप्रदा भेषी भक्त स्वर्गापवर्गदा भागीरथी भानुमती भाग्य भोगवती भृति भवप्रिया भवद्वेष्ट्री भूतिदा भूतिभूषणा भाललोचन भावज्ञा भूत भव्य भवत्प्रभु भ्रांति ज्ञान प्रशमनी भिन्न ब्रह्मांड मंडपा भूरिदा भक्ति सुलभा भाग्यवद दृष्टिगोचरी भंजितो पप्लवकुला भक्ष्य भोज्य सुखप्रदा भिक्षणीया भिक्षुमाता भावा भावस्वरूपिणी मंदाकिनी महानंदा माता मुक्तितरंगिणी महोदया मधुमती महापुण्या मुदाकरी मुनिस्तुता मोहहंत्री महातीर्था मधुस्रवा माधवी मानिनी मान्या मनोरथ पथातिगा मोक्षदा मतिदा मुख्या महाभाग्यजनाश्रुता महावेगवती मेध्या महामहिमभूषणा महाप्रभावा महती मीनचंचललोचना महाकारुण्य संपूर्णा महर्धि महोत्पला मूर्तिभत् मुक्तिरमणि मणिमाणिक्यभूषणा मुक्ताकलाप नेपथ्या मनोन्नयन नंदिनी महापातकराशिघ्नि महादेवार्धहारिणी महोर्मिमालिनी मुक्ता महादेवी महोन्मणि महापुण्योदय प्राप्या माया तिमिरचंद्रिका महाविद्या महामाया महामेधा महौषध मालाधरी महोपाया महोरग विभूषणा महामोह प्रशमनी महामंगलमंगला मार्तंडमंडलचरी महालक्ष्मी मदोज्झिता यशस्विनी यशोदा योग्या युक्तात्मसेविता योग सिद्धिप्रदा याज्ञा यज्ञेश परि पूरिता यज्ञेशी यज्ञफलदा यजनीया यशस्करी यमिसेव्या योग योनि योगिनी युक्त बुद्धिदा योग ज्ञान प्रदा युक्ता यमाद्यष्टांग योग युक्त यंत्रता घौघ संचारा यमलोक निवारिणी याता यात प्रशमनी यातना नाम कृंतनी यामिनीश हिमाच्छोदा युग धर्म विवर्जिता रेवती रतिकृत रम्या रत्नगर्भा रमारति रत्नाकर प्रेम पात्र रसज्ञा रसरूपिणी रत्न प्रासाद गर्भा रमणीय तरंगिणी रत्नार्ची रुद्र रमणी रागद्वेष विनाशिनी रमा रामा
रम्य रूपा रोग जीवातु रूपिणी रुचिकृत रोचनी रम्या रुचिरा रोगहारिणी राजहंसा रत्नवती राजत्कल्लोल राजिका रामणीयकरेखा रुजारी रोगरोषिणी राका रंकार्तिशमनी रम्यारोलंबहारिणी रागिणी रंजित शिवा रूपलावण्य शेवधि लोकप्रसू लोकवंद्या लोलत्कल्लोलमालिनी लीलावती लोकभूमि लोकलोचन चंद्रिका लेखस्रवंती लटभा लघुवेगा लघुत्वरित लास्यतरंगहस्ता ललिता लयभंगिगा लोकबंधु लोकधात्री लोकोत्तर गुणोर्जिता लोकत्रयहिता लोका लक्ष्मी लक्षण लक्षिता लीला लक्षित निर्वाणा लावण्यामृतवर्षिणी वैश्वानरी वासवेड्या बंध्यत्व परिहारिणी वासुदेवांघ्रिरेणुघ्नि वज्र वज्र निवारिणी शुभावती शुभफला शांति शांतनुवल्लभा शूलिनी शैशववयाः शीतलामृतवाहिनी शोभावती शीलवती शोषिता शेषकिलबिषा शरण्या शिवदा शिष्टा शरजन्मप्रसू शिवा शक्ति शशांक विमला समनस्वश्रीसम्मता क्षमा शमन मार्गघ्नि श्रुतिकंठ महाप्रिया शुचि शुचिकरी शेषा शेषशायी पदोद्भवा श्रीनिवास श्रुति श्रद्धा श्रीमती श्री शुभव्रता शुद्ध विद्या शुभावर्ता श्रुतानंदा श्रुतिस्तुति शिवेतरघनी शबरी शांबरी रूपधारिणी श्मशान शोधनी शांता शश्वत शतधृतुष्टुता शालिनी शालिशोभाढ्या शिखिवाहन गर्भभृत शंसनीय चरित्रा शातिता शेषपातका षड्गुणैश्वर्य संपन्ना षडंग श्रुतिरूपिणी षण्डताहारि सलिला ष्ट्यायन्नदनदीशता सरिद्वरा सुरसा सुप्रभा सुरदीर्घिका स्वसिंधु सर्वदुःखगनी सर्वव्याधिमहौषध सेव्या सिद्धि सती सूक्ति स्कंदसु सरस्वती संपत्तरंगिणी स्तुतिया स्थाणुमौलिकृतालया स्थैर्यदा सुभगा सौख्या स्त्रीणु सौभाग्यदायिनी स्वर्गनिःश्रेणिका सूक्ष्मा स्वधा स्वाहा सुधाजला समुद्ररूपिणी स्वर्ग्या सर्वपातकवैरिणी स्मृताघारिणी सीता संसाराब्धितरंडिका सौभाग्य सुंदरी संध्या सर्वसार समन्विता हरप्रिया ऋषिकेशी हंसरूपा हिरण्मयी हृतागसंघा हितकृत हेला हेलाघ गर्वहृत क्षेमदा शालिता घौघा क्षुद्र विद्रावणी क्षमा। तो हे कलशोद्भव अगस्त मुनि, गंगा के सहस्र नाम कीर्तन करने से नर गंगा स्नान के सम्यक फल को प्राप्त कर लेता है। यह सहस्र नाम सर्व पाप विनाशक, समस्त विघ्न निवारक, समग्र स्तोत्र पाठ से श्रेष्ठ एवं अशेष पवित्रों का भी पावन है।
श्रद्धापूर्वक पाठ करने से यह अभीष्ट फल का दायक और चतुर्वर्ग के समृद्धि का कारक है। हे मुने, इसका एक बार पाठ करने से एक यज्ञ का फल प्राप्त होता है। सकिज्जपादवाप्नोति ये तत्क्रतु फलम मुने। जो सब तीर्थों में स्नात हो और सब यज्ञों में दीक्षित हो, उसके लिए जो फल निर्दिष्ट है वह फल इस स्तोत्र के त्रिकाल पढ़ने से प्राप्त होता है। ब्राह्मण समस्त व्रतों के पूर्ण रूप से आचरण करने में जो फल होता है, नियम पूर्वक स्तोत्र के त्रिसंध्य पठन से भी वही फल मिल जाता है। कहीं किसी भी जलाशय में स्नान करने के समय यदि कोई इसे पढ़े तो त्रिपदगा गंगा वहां पर अवश्य ही प्राप्त हो जाती हैं। स्नान काले पठेद्यस्तु यत्र कुत्र जलाशये तत्र सन्निहिता नूनाम गंगा त्रिपदगा मुने प्राप्त हो जाती हैं। इस स्तोत्र के पाठ से कल्याण की इच्छा करने वाले जन को कल्याण, धनार्थी को धन, कामना वाले को मनोरथ और मुमुक्षु को मोक्ष का लाभ होता है। पवित्र चित्त होकर श्रद्धा पूर्वक 1 वर्ष त्रिकाल पाठ से अपुत्र जन भी ऋतुकाल में संगम करने से पुत्रवान हो जाता है। ऋषि, जो कोई श्रद्धा से गंगा सहस्र नाम का जप करे, उसे न अकाल मृत्यु होवे, न अग्निचोर और सर्पादि का भय प्राप्त होवे। गंगा के सहस्र नाम का जप करके ग्रामांतर में यात्रा करने से वहां पर यात्री की कार्य सिद्धि होती है और निर्विघ्नता पूर्वक अपने घर को लौट आता है। जब मनुष्य इस स्तोत्र का पाठ करके किसी दूसरे स्थान को जावे तो तिथि, वार, नक्षत्र और योग का दोष कुछ भी नहीं कर सकता। यह गंगा का सहस्र नाम पुरुषों का आयुष्यवर्धक, आरोग्यजनक, सर्व उपद्रव नाशक एवं समस्त सिद्धि कारक है। सहस्र जन्मांतरों के उपार्जित पाप गंगा के सहस्र नाम जपने ही से क्षय हो जाते हैं, भस्म हो जाते हैं। मुने, ब्रह्मघाती, मदिरा पीने वाला मद्यप, स्वर्णचोर, गुरुद्वाराभिगामी, इन चारों पापियों का संसर्गी, भ्रूण बालहंता, मातृघाती, पितृहा, विश्वासघाती, विषदाता, कृतघ्न, मित्रघाती, आग लगाने वाला, गोवध करता, गुरुद्रव्य हरता, कोई भी सब महापातकों से युक्त अथवा उपपातकों से परिपूर्ण क्यों न हो, परंतु श्रद्धा पूर्वक इस गंगा सहस्र नाम के पाठ करने से उन सब से मुक्त हो जाता है। आदि व्याधियों से प्रपीड़ित, घोर ताप से ग्रस्त भी मनुष्य इस स्तव के कीर्तन करने से समग्र दुखों से छूट जाता है। एकाग्र चित्त और भक्ति तत्पर होकर वर्षमात्र इस स्तोत्र के पाठ करने से अभीष्ट सिद्धि को पाता है और समस्त पापों से भी छूट जाता है। संदेहग्रस्त चित्त, धर्म विद्वेषी, दांभिक और हिंसक जन का भी अंतःकरण धर्म परायण हो जाता है। वर्णाश्रम, पथाचारी और काम क्रोध से रहित ज्ञानी नर जो फल लाभ करता है, इस स्तोत्र के कीर्तन करने से भी वही फल प्राप्त होता है। 10 सहस्र गायत्री जप करने में जो फल मिलता है, इस स्तोत्र के सम्यक प्रकार से एक बार पढ़ने ही में वह सब फल प्राप्त हो जाता है। सुकृति जन वेदवेत्ता को गौदान करके जो पुण्य प्राप्त करते हैं, वह समस्त पुण्य इस स्तवराज के एक बार मात्र जप करने से प्राप्त हो जाता है। ऐसा शास्त्रों में कहा गया है। पुरुष श्रेष्ठ यावत जीवन गुरु की शुश्रूषा करके जो पुण्य उपार्जन करता है, वर्ष भर त्रिकाल इस स्तोत्र के जप से भी
उसी पुण्य का भागी होता है। वेद पारायण करने का जो पुण्य शास्त्रों में कहा जाता है, वही पुण्य 6 मास पर्यंत त्रिसंदेश स्तोत्र के परिकीर्तन से प्राप्त हो जाता है। प्रतिदिन इस गंगा स्तवराज के अनुशीलन करने से शिव की भक्ति मिलती है अथवा विष्णु का भक्त हो जाता है। जो कोई प्रत्यह गंगा के सहस्र नाम का पाठ करे तो गंगा देवी सर्वदा उसके समीप में सहचरी होकर रहें। इस जाह्नवी स्तोत्र के पाठ करने से मनुष्य सर्वत्र पूज्य, सर्वत्र विजयी और सर्वत्र सुखभोगी होता है। जो व्यक्ति इस स्तुति का कीर्तन करे उसे सदाचारी, सर्वदा पवित्र और समस्त देवताओं का पूजक समझना चाहिए। उस जन की तृप्ति कर देने से जाह्नवी स्वयं तृप्त हो जाती हैं, इसमें संदेह नहीं है। अतएव सब प्रकार से गंगा के भक्त का समर्चन करना चाहिए। जो कोई इस गंगा स्तवराज को श्रवण करे, जो कोई इस गंगा स्तवराज को सुने, किंबा पाठ करे अथवा दंभ लोभ से रहित होकर गंगा के सेवकों को सुनावे, वह कायिक, वाचिक, मानसिक एवं त्रिविध पापों से छूटकर तुरंत निष्पाप हो जाता है और पितृगण का प्रेम पात्र होता है और भी समस्त देवताओं का प्रिय होता है एवं सब ऋषिगण उसे मानने लगते हैं। अंत में वह विमान पर चढ़कर स्वर्गीय शतशः स्त्रियों से परिवृत होकर दिव्य भूषणों को पहिरकर एवं दिव्य भोगों से संपन्न होकर नंदन प्रभृति वनों में स्वेच्छानुसार देवताओं के समान प्रमुदित होता है। विशेषतः श्राद्ध के समय जो पात्रीय ब्राह्मण भोजन करने लगे तब पितरों के तृप्तिकारक इस महास्तोत्र के जप करते रहने से पात्र में जितने ही अन्न कण एवं जल कण स्थित रहते हैं उतने वर्ष पर्यंत स्वर्गलोक में पितर लोग आनंद करते हैं। गंगा में पिंडदान करने से पितृगण जैसे तृप्त होते हैं, श्राद्ध में इस स्तोत्र के श्रवण से भी वैसी ही तृप्ति लाभ करते हैं। जिसके गृह में यह स्तोत्र लिखित होकर पूजा जाता है वहां पर पाप का भय नहीं रहता और वह भवन सर्वदैव पवित्र रहता है। अगस्त जी बहुत कहां तक कहें, मेरा यह निश्चित वचन सुनो। इस विषय में संदेह नहीं करना चाहिए क्योंकि संदेह युक्त मनुष्य को फल नहीं मिलता। अगस्ते किम बहु उक्तेन श्रो मे निश्चितम वचः संशयो नात्र कर्तव्यः संदेह धरि फल नहीं। पृथ्वी में जो सब नाना प्रकार के स्तोत्र और मंत्र जाल हैं वे सभी इस गंगा स्तवराज के समान कदापि नहीं हैं। जो कोई जन्म भर इस गंगा सहस्र नाम का पाठ करे तो वह मगध देश में भी मरने पर भी गर्भ में प्रवेश नहीं करे। जो व्यक्ति नित्य नियम पूर्वक इस उत्तम स्तोत्र का पाठ करे वह अन्यत्र कहीं भी मृत्यु पाने पर गंगा तीर में मृत्युगत प्राणी के समान होवे। पूर्व काल में भगवान शिव ने निज भक्त विष्णु से मुक्ति के बीज रूप अक्षरों के आश्रय इस रमणीय स्तोत्र राज को कहा था। भगवती भागीरथी गंगा के स्नान का प्रतिनिधि वही स्तोत्र मैंने आज तुमसे कहा। अतएव जो बुद्धिमान जन गंगा स्नान की अभिलाषा रखता हो वह इसी स्तोत्र का पाठ करे। अति पवित्र गंगा के नामा है सहस्र जय पूरन कामा। अकारादि क्रम ते बरने कहत सुनत सब पातक हरने। सहस नाम नहीं लखी पड़े कतहु पुराणन माही। गंगा के हैं जो कहे जेहि सुनी पाप पराही।
जेहि सुनि पाप पराहि। श्री स्कंद पुराणे चतुर्थे काशी खंडे पूर्वार्धे भाषायां गंगा सहस्रनाम स्तोत्र वर्णनम श्री काशी विश्वेश्वर सांब सदाशिवार्पणमस्तु। नमः पार्वती पतये। हर हर महादेव हर। भगवान विश्वनाथ के पवित्र सावन मास में कहा गया यह गंगा सहस्रनाम श्री विश्वनाथ के चरणों में अर्पित है। भगवान विश्वनाथ इसको ग्रहण करें और भक्तों के ऊपर कृपा दृष्टि बनाए रखें। यह गंगा सहस्रनाम उन अशक्त लोगों के लिए है, उन दूरस्थ लोगों के लिए है जिन्होंने कभी गंगा का दर्शन नहीं किया, गंगा के सम्मुख नहीं जा सकते, किसी भी अवस्था में हो अगर गंगा स्नान करना चाहते हो और वहाँ तक पहुँचने में सक्षम न हो तो ये गंगा माँ का सहस्र नाम स्तोत्र सुने, जिससे उनको गंगा स्नान का फल प्राप्त हो जाएगा। इस प्रकार से यह 29वां अध्याय श्री काशी खंड का पूर्ण हुआ। महादेव इसको ग्रहण करें। अगले 30वें अध्याय में बड़ी रोचक कथा है। धनंजय नाम का पुत्र अपनी माता के अस्थि को चाहकर भी काशी में प्रवेश नहीं दिला सका। ऐसी सुंदर कथा का वर्णन है और काशी रहस्य का वर्णन है। तो अगले 30वें अध्याय तक भगवान विश्वनाथ का ध्यान करें। ओम नमः शिवाय।